श्री आचार्य प्रभु श्री निवास
श्री राधा कृष्ण पद कमल श्री राधा कृष्ण पद कमल श्री राधा कृष्ण पद कमले मन के मन लाभिवे चरम शरण श्री राधा कृष्ण पद कमल Oh,
Bye.
Yeah.
Krishna Govinda Govinda Gopala Nanda Lal.
First, I want to pay my hearty obeisances to my spiritual master, Nichalila Prabhu Om Shnupana Shiva Gorgunda Goswami Maharaj. Also to my Dikshan Shiksha Guru, Nichalila Prabhu Om Shnupana Shiva Narayan Goswami Maharaj. And also to everyone in our Guru Varga line, and especially to Shiva Sridhar Maharaj who came here.
bless us with his presence and his harikata. Today is an important day, and Maharaj asked me to speak something about Lalita. Lalita, Lalita is before the appearance of Srimati Radhika, is always one day before. There's appearance day of Lalita Devi. There are different kinds of gopis. Radharani has manifested herself in different kinds of gopis, like Vipaksha, Supaksha, Sudhir, and Tatashta. It is said that Lalita Devi is belongs to the category of Vipaksha gopis. Swapaksha gopi. Because she has Tatashta. Yes. There is actually something deep in it, why it is like this. There are different kinds of categories, but Lalita is, she has the same actually qualities as Radharani. Her beauty, everything is like Srimati Radhika. Also her, but her character is like, she is correcting Radharani in her Leela. Actually, she is like, she is very favorable towards Srimati Radhika and also towards towards Krishna, but her mood is also correcting when Srimati Radhika is not playing her role correctly. Like sometimes when her birth was in Uchagram, and she grew up there, it is nearby Varshana, and many pastimes occurred, like a few times it was like that Radharani was showing her man, it's like sulky mood, and Lalita Sakhi, she was about to meet with Krishna, but it appeared that when she saw Krishna, she forgot to be in man, so in sulky mood. But Lalita was saying, "Oh, don't give up your sulky mood. You should maintain your sulky mood, because why she is like that? Because the sulky mood which Radharani is maintaining is also is for the meeting with Krishna. It becomes later on very sweet, and." Like one time, like it was like this, that Lalita Sakhi was one time sitting with Krishna together in a swing, and but then there were gopis there, and they came to the scene where Radha and Krishna, where Lalita and Krishna was sitting together, and Narad Muni also came there. And then Narad, because they were sitting together, and it was like a marriage ceremony was taking place there. They were actually playing a drama, like they were going to marry. Lalita was going to marry with Krishna, and then Radharani was there. She was also giving sign to one of the Sakhi to put mala on, to exchange mala. They arrange a mala so that Lalita could exchange mala with Krishna, like a marriage ceremony. But later on, Narad Muni came in the scene, and then he was saying to Radhika, look, she is going to marry with Krishna, and she is loving Krishna so much, like this. And then Radharani, at that moment, she got her sulky mood, like she was having man, and but actually it was Narad Muni's idea to create a lila there, so that
Radharani's man would increase, and later on it would be so that the meeting with Krishna would become sweet. One time it was like this, that it was during full moon, and then Radharani in the, it was full moon, and in the full moon, one time Radharani was, during full moon, she is wearing white clothes. All her ornament is white. It look like that the moon, the manastrala, what is that? Moon rays. It looks, when Radharani is walking, it looks like moon rays is walking herself like that. So such a nice scene there was. And because Lalita was teaching Radharani how to walk during full moon day when it is dark. Because when she is walking, then she has to walk correctly, because so many thorns can be there, so many snakes can be there. And so then Lalita was creating a scene like she was putting thorns here and there on the ground, and she was training Radhika how to walk in this dangerous part. She was practicing Radhika to go to meet, so that she could meet with Krishna. So Radharani Lalita was teaching how to walk. And then finally, Radharani, she practiced how to walk, and then finally she went to Krishna to meet. So many things, she is guiding Radharani in so many ways, like how to have her milan, so that it can be done without any danger, and also to keep her man. Lalita is training her. But she is like an elder sister, because like Rup Manjari, we have Rup Manjari also. She is, Rup Manjari and Lalita, they are different in moods. Like, Rup Manjari is like you have, just like you have ministers, you have a queen, and if you want to enter to Radha Krishna, then you have to ask permission normally to the minister to come to in contact with Radha and Krishna, to come in contact with the queen. So actually, if you ask permission to Lalita Devi, then it is not so easy to, because like if you're asking permission to the minister to go to the queen, is sometimes not so easy done. And like Rupa Manjari, she is like a worker there who is working for the queen and the king. And so then she can see that someone like her friend can be there and ask her, oh, can I enter there in the palace? Then she is easily saying, come, you can come and join me in the seva. But with Lalita, it is very difficult actually to go to the scene of Radha Krishna, because her mood is different. Maharaj is going to speak actually further about Lalita, because this is something Lalita Sakhi Jai. Sigala Sakhi Ki Jai. बड़ा गंभीर तत्व है ना, आप तो थोड़ा समय बोल देंगे, बाकी मगर आप थोड़ा ओमज्ञानतिमिरं दशाभिजानकरमियाञ्जना सभाग्या चक्षुरुमिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः गुरुवे गौरचन्द्राय राधिकाय तुलाभिः कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः वञ्चकल्पद्रोभिश्च कृपा सिन्धुभ्यश्च पतितनां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्रीद्वैतगदाधर श्रीसारि गौरभक्तवृन्द हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे. So first of all, I'm paying my dandavat pranam to my beloved Siksha Guru who is present here, Om Shri Pad Sutta Sutta Sri Sri Bhakti Ram Dasri Dharmaraj,
Also, I'm paying my Vandavas Pranam to my beloved Gurudev, Om Vishnu Pada, Sattvasata Sisima Bhakti Vedanta Parmaraj, and to the divine lotus feet of Nityananda Prabhu, Sablikacharya, Sattvasata Sisima Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj, to all the Gurus in Arupana Guru Mahavi, to all the Vaishnavas, Vaishnavas, to all the respected guests. So, today, the appearance day of Lalita Sakhi is very auspicious. When Krishna is coming, taking birth in this Brahmanda, this universe, then he's not coming straight away, because there's a reason for it. The reason for that is that he is always behind his devotees. He always wants to be under the anugat from his devotees. There's a big tattva behind, very deep tattva. Why is that? Because he's telling, Aham bhakta paradino. I'm totally dependent on my bhaktas. And he is showing this also when he's taking birth. Because before he is coming, who's coming? Before he's taking birth, which personality is coming first? Shri Balaram Prabhu. And Balaram Prabhu is Akanda Guru Tattva, like I already explained in our session. We already please discuss the glories of Balaram. So by the mercy of the devotees like Akanda Guru Tattva Balaram, we can approach the Lord. He is demonstrating this. He's not coming independently, but he's coming in, he's dependent on his devotees. So in this way, it is said that the guru of Krishna, the worshipful deity of Krishna, is Srimati Radharani. Everyone glorifies and prays and worship Lord Krishna as the Supreme Lord, Sarvakara Karanam. But the Supreme Lord is showing him that he is actually not Jagat Guru. Deep in his heart, he is accepting Radharani as his Jagat Guru, Guru of everyone. Why? Because he is possessing the most powerful attractive Shakti. And that is Viladini Shakti, Radharani. Where the Lord is always attracted to. Love is God, but God is also love. So love is actually also something worshipable, prema, prema bhakti is very worshipable. Like most of the people who wants Krishna, but our Gaudiya philosophy is not like that. We are not actually want to have Krishna. That is not our mood, that is not our Gaudiya Vaishnava bhavana. We want to have Krishna prem. That's a really big difference. Most of the people are wanting to get the shelter of Krishna's lotus feet. But the devotees, the pure devotees, are not willing this. They want to have the shelter of Krishna Prem, the love of God. And if we have this desire, this strong desire to have this Krishna Prem, then we have to go to the right address. That is Srimati Radharani. Because Krishna cannot give this Prem. He can only relish this. Relish to his devotee, and by relishing this from Radharani with her Malanakya Mahabhav, the most exalted pinnacle of devotion, then he is totally feeling enjoyment. The Lord is enjoying this, relishing this very much. But it is a very secret department where Radharani is staying. Not everyone, also in the spiritual world, many, many millions of millions, trillions of devotees are there. If you read this Srimad Bhagavatam, it is said, how big is Goloka Vrindavan? If you see that the Ras dance, how many gopis was there in the Ras dance? How many gopis? Krishna dance? 16,000. Millions of gopis. Hajara. Millions of gopis he was doing simultaneously last day. Can you imagine that? If you have millions of people together, how big has to be
has to be the ground where they are staying. We cannot imagine. That is the very mysterious part of the spiritual world. Like the kunjas, and also from the Lalita Kunja, it is described. Our kunja is growing according to the requirements. It can grow, and it can go also smaller. According to the Krishna's desire, it is going like that. Everything is very dynamic. Nothing is very, steady. Very fixed and steady. It's always moving everything to give pleasure to Radha and Krishna. So, it is said that Radha Krishna is very reserved, actually. She's very reserved because her mood is so pure. That's why, and her mood is so much, diversity is there. So what is she doing? She cannot express her mood only with her posture, with her body. Because the mood is going above the limited of a person, of a body. That's why she's expanding herself in many, many, many gopis. All the gopis are actually Radha Ranis, with different bhavanas, with different moods. So why she's doing that? Because she wants, her desire to please Krishna is such a big and great desire that she cannot express her with one body. So she is expanding in different bodies and different mood. She is worshipping Krishna. So there are gopi tattvas, is very, very exalted tattva. There are 9 prominent gopis. And from the 9 prominent gopis, Lalita is the most prominent one. Why? Why is that? Because of her character. Her mood is very strong mood. She's got a very strong mood. Why? Because actually she's expanding, Radharani expanding as Lalita to protect herself also by giving Krishna too much of herself. Sometimes your feeling is like overwhelming. And you're seeing that, she's seeing that Krishna is very, naughty also. He's very chanchal. Sometimes he wants to go there with the other gopis, sakis and everything. And then he's feeling in other sakis that, I'm missing something. I'm missing something strongly. And that is Radharani's mood. He's realizing, that is not what I actually want. I want to be with Radharani. Then he's running to Radharani. But then Radharani got his soaking his mind. Now you're coming to me. First you're going here and there, Chandravali, you go to Chandravali. And now you've got enough from Chandravali, you're coming to me. Acha. The Radharani is giving. I don't want to see anything black. I don't want. Every gopi who's got black kajal, he said, remove that. Everything what is black is remembering of this Kalavali. So that's why she is very in the silky mood. But sometimes when Krishna comes to her, her heart is melting. She cannot maintain her silky mood. But then Lalita Devi is coming and whispering in Radharani's ears, from no, don't give up this silky mood. Try to stay silky means man. Little bit of devotion. In devotion there's also angerness, but lovingly angerness, not hating, but loving the angerness, because you expect something in reciprocation. If you don't get it, then you get sulky mood. And actually Krishna is very scared of this sulky mood of Radharani. He always wants to break the sulky mood of Radharani. But he cannot. Sometimes he's coming as a, like that picture there. You see that? He's wearing like a gopi. Because Radharani doesn't want to see him. So what he's doing is trying to, and actually sometimes she wants to see him, but still she's maintaining her maryada, or sometimes she cannot see him because she's has another partner, So this is paramountal mood. It's a very deep mood. But somehow or another Krishna is coming to please Radharani in this direction, and sometimes he's wearing like a gopi. So Radharani's heart is melting when she's realizing, Krishna is coming in so much desire and so much, funny ways he's trying to please Radharani.
Radha Rani's mood is going away in her Sapna. But then Lalita is coming. And Lalita is saying, no, Radha Rani, try to maintain your Sapna mood. Strange, isn't it? Why she's doing that? If somebody is getting angry, then normal friends are saying, oh, don't be so angry, please, please, you know, be relaxed. But Radha Rani, all the gopis are doing that. All the gopis are, when Radha Rani's man is going away, then every gopi and the sakis are very happy. Oh, now they're coming together. But the difference is that Lalita has a different mood than all the other sakis. She is saying, no, you have to maintain your sakhi mood, Radha Rani. What is the reason behind this? The reason behind this is by maintaining her sulky mood, her man, Krishna is giving more, doing more, effort to come to Radharani. And Radharani is enjoying more and more. Like Krishna is getting totally mad actually when she's not coming to Radharani and Radharani's man is not breaking. Then he is giving more of himself. Radha and Lalita knows this very much. And that's why I said, no, you maintain yourself. That's why this Lalita is very strong. She's very clever. And she's open to one of the main gopis, the sakis. And not only that, under Lalita Sakhi, Rupa Goswami is falling. Rupa Goswami, Rupa Manjari, is always doing seva under the guidance of Lalita. That's why Lalita Devi, Lalita Sakhi is such a prominent Sakhi in our Gaudiya life because we are Rupanuga Guru Varga. We are falling under Rupa Goswami, Rupa Manjari. And who is the superior of Rupa Manjari is Lalita. Because Radharani, she is the Swamini. We have to serve her. So how we can serve her? By under guidance of Lalita. That's why in this day, we always glorify Lalita because without her mercy, without the mercy of Lalita Devi, we cannot reach Radharani's lotus feet. And lotus, but we are, our mood, our guardian mood is that Radharani is our Ishtadeva, not Krishna, Radharani. And we have to get mercy from her. And you can get mercy if you get mercy from like the Vaishnavas, our Guru Parampara. If all the Vaishnavas are pleased, then you get access to the Goswamis. And by accessing the Goswamis, you will get access to Lalita Devi. And by Lalita Devi's mercy, you will get access to Radharani. So first of all, that's why we are coming together to get the mercy of the Vaishnavas. Pleasing the Vaishnavas. And step by step, we will reach the lotus feet of Rupa Manjari. And all our Guru Parampara is there also. In their internal form. Like our Guru Deva Bhakti Ranta Narayan Goswami Maharaj is there serving Rupa Manjari in his form as Raman Manjari. You see? And he is there also, eternal serving the Lord. All our acharyas are serving. But always under the guidance of Lalita Devi. That's why on this day we have to glorify her. We have to ask mercy of her that she can shower her mercy. That all these gurus, all these acharyas, she is standing actually also. She's standing in this material world to get us there because eternal joy is there present. And we cannot imagine how much joy and happiness, Anand, is there to serve Radharani when Radharani meets Krishna. And we can be one of this, like the gopis are standing behind. We can stand also something behind and we can see it live. What is how Krishna is coming to please Radharani. And by doing this, our heart gets also the same thing because that is the mercy of Radharani. When we are, all the gopis, when Manjaris are dedicated to Radharani, she reflects her own feeling in the heart of all the servants. So, and that the Sakhi start getting actually. Lalita Sakhi is not getting what Rupa Manjari is getting. It's very deep tattva. Rupa Manjari is actually getting more than Lalita actually. Because Radharani is very, very pleased with Rupa Manjari. Because she's very close to Radharani. That's why Radharani is giving up this. Because they don't want Krishna anymore. All the Manjaris are, they don't want Krishna. They only want to please Radharani. And by this mood, that's why Radharani is granting them their love. What Radharani is feeling for Krishna, the Manjaris are also feeling. And then it's floating bliss. So,
I discussed some things, some points. I'm not expert in this topic. I just told you something what I have heard from our acharyas, from our sadhus, and I'm very happy Maharaj has given me some opportunity to speak about Lalita and purifying my own tongue and my own anarthas, and that's a lot. Lalita Sakhi ki jai. Oh my god, Natendram, this didn't translate. Kahan gayi ho? Translate kar rahi hai? To tum kar rahe ho na? Theek theek. Koi kar raha hai translate? Hote hai na. Oh my god, Natendram, das gyanam jane sala gaya. Chaksur Milita Mujena Tasmai Sri Gurave Nama Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Yaistadale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Nama Nama Vancha Kalpudarvasya Kripa Sindhu Vahivacha Patitananga Pavani Bhovishnavo Nama Nama Namo Mahabhadannaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namni Gaura Tuse Namaha He Krishna Karuna Sindho Dinabandhu Jagatpate Gopi Sahagopika Kanta Sri Radha Kanta Namastute Tapta Kanjana Gaurangi Radhi Vrindavaneswari Vrishabhayana Sute Devi Pranamami Hari Priya Brindai Tulasi Devi Priyai Kesavasacha Krishna Bhakti Pradadevi Sattavatai Namanama Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasa Gauru Bhakta Vrinda. Iske kya hai? Radha Radha. Well, Hari Krishna, our Mala, Krishna, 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 Hari Hari Krishna, Hari Rama, Rama Rama, Hari. Well, Hari Krishna, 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 Hari Hari, Hari Rama, Rama Rama. Badhiya. Blessed Lalita Sakhi ki, blessed Gurudev ki, Hitai Gaur Brahmanande. Hare Krishna. Sarvapratham, Mari Guru Pada Padma, Nitalila Pravishnam Vishnu Pada, Ashtodar Sadasri, Sri Sri Mad Bhakti Sri Ro, Siddhanti Goswami Maharaj ki Charno Kamalame, Anantapati Sashtanga Dandavat Pranam Tartam. Tatpaschat, Mari Sikhya Guru Pada Padma, Nitalila Pravishnam Vishnu Pad Ashtodar Sadasri Sri Srimad Bhakti Vedanta Srila Narayana Goswami Maharaj ke Charno Sarajame Sraddha Pushpanjali Arpan Kartam Upasthit Vaishnav Vaishnavi Mata Pitai Bhai Behin Sabhi ko main yathajogya pranam karta hu. Hare Krishna. Hi. Aaj ek vishesh din hai. आज तिथि का नाम श्री ललिता सप्तमी है. ललिता सप्तमी है. कभी जो ललिता सप्तमी है, कभी ये ललिता सखी है कौन है, कभी ये अष्ट सखियों में विशेष करके कृष्ण के आठ सखियां हैं. आठ सखियों में सबसे पहला नाम किसका है? ललिता. ललिता विशाखा चंपकलता तुंगविद्या चित्रा रंगदेवी सुदेवी और रंगदेवी, ऐसे उनका आठ सखी है. आठ सखियों में जो उनको सबसे जो बड़ी सखी कौन है? श्री ये ललिता सखी है. क्योंकि इनकी आदेश का बगैर कोई भी राधा कृष्ण का सेवा को प्राप्त कर ही नहीं सकते हैं, प्राप्त कर ही नहीं सकते हैं. एक उदाहरण दिए हैं, हैं कहते राधा रानी ये अलग अलग सखी रूप में क्यों प्रकाशित हुए हैं. इसलिए वेद कहता है, हमारे उपनिषद कहता है, कहते वो एक है, एक मेव अद्वितीय. ये वेद कहता है वो एक है, हैं? लेकिन भगवान ने देखा एक में अगर कोई एक व्यक्ति हो थोड़ी आनंद लगता है.
जैसे कोई फुटबॉल खेलते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, उसमें बहुत सारे प्लेयर होते हैं। जैसे घर में कोई एक व्यक्ति को आनंद लगता है, जैसे यहाँ पर एक व्यक्ति अगर हो आनंद थोड़ी आता है। जब इतने सारे भक्त लोग आए तभी कीर्तन कथा कीर्तन हो रही है। इसलिए कृष्ण ने देखा मैं तो एक ही हूँ, लेकिन एक स्वरूप को धरा उतना आनंद को मैं उपलब्धि कर ही नहीं सकता हूँ। इसलिए बृहदारण्य उपनिषद कहता है बोले स वही नैव रमे नैव रमते स द्वितीय मैच। कृष्ण गोलोक वृंदावन में कल्प वृक्षों के नीचे कृष्ण खड़े हुए, कृष्ण अकेले। अभी वो सोच रहे हम रासलीला करें, हैं रासलीला मतलब रस का आस्वादन करें, लेकिन वो एक स्वरूप से रस आस्वादन नहीं कर सकते हैं। कहते स द्वितीय मैचत, इसलिए वो दो होने की इच्छा की। जब इच्छा की कृष्ण का जो वाम अंग वो कंपन होता आरंभ हो गया, फड़कना कंपन होता आरंभ हो गया। करते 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 कृष्ण का वाम अंग से रास लीला से एक दिव्य सुंदरी नारी प्रकट हुई, मान विश्व ब्रह्मांड का सारे तेज पुंज को लेकर के सारी सुंदरता को लेकर के उनकी वाम अंग से प्रकट हुई और रास से प्रकट हुई। इसलिए उनका पहला अक्षर हो गया रा। लेकिन वो प्रकट होकर के सुंदर सुंदर फूलों को लेकर के हैं फूलों को चयन करके कृष्ण की सेवा के लिए धावित हुई। धावित का मतलब होता है दौड़ना, हैं इसलिए उनका नाम पड़ गया रा और धा पड़ा है। लेकिन एक से वो दो हो गए, लेकिन इनका नाम है राधा। हैं राधा मतलब क्या है, राधा मतलब होता है कृष्ण को जो आराधना करती है, कृष्ण को जो सेवा करती है। इसलिए कृष्ण एक से दो क्यों हुए हैं, कृष्ण इसलिए दो हुए हैं। अभी कृष्ण को क्या प्यारा है, हैं जैसे मुझे मीठा बहुत अच्छा लगता है। अगर कोई व्यक्ति किसकी घर में गए केवल मेरे को नमकीन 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 खिला दिया, लेकिन मेरे को खुश नहीं लगेगा। लेकिन जो मीठा प्यारा अगर किसको पता चले उनको मीठा सबसे बढ़िया लगता है, अगर वो मीठा चीज मुझे खिलाए ना फिर तो हम खुश हो जाए। हाँ आज मेरे लायक खाना बनाया है, लायक प्रसाद बना। उसी तरह अभी कृष्ण क्या चाहते हैं, अभी तो कृष्ण को ही पता है ना कृष्ण क्या चाहते। इसलिए तत्वतः राधा कृष्ण कोई अलग नहीं। कहते जापी राधा सापी कृष्ण जा राधा कृष्ण एव स एक ज्योति द्विधा भिन्न राधा माधव स्वरूपम। कहते जो राधा वही कृष्ण, जो कृष्ण वही राधा। इसलिए केवल लीला विलास करने के लिए वो द्विधा भवेत। कहते वो दो हुए हैं, कोई कौन हो गए, एक कृष्ण और एक राधा हो गए। लेकिन इनका नाम ही राधा है जो विशेष पूर्वक कृष्ण को आराधना करती है। अभी राधा रानी कृष्ण को सुख देने के लिए उनने सोचा मैं अकेली कृष्ण को कितने सेवा करूं, कृष्ण को मैं अकेली कितना सेवा करूं। तब श्री राधा रानी कितने गोपियों के रूप में राधा रानी प्रकट होती है, हैं? कहते पहला उनका जो एक्सपांशन है श्री ललिता। ललिता मतलब क्या है, कहते ललिता मतलब होता है हम कहते ना भैया बड़े लालित्य है, लालित मतलब सुंदर, लालित मतलब सुंदर है। कहते राधा रानी की जो सुंदरता ही वो जब एक रूप धारण करती है, ये कौन है, श्री ललिता है, ये ललिता। इसलिए तुंग विद्या, तुंग विद्या मतलब क्या, कहते विद्या में जो सर्वश्रेष्ठ है। तब राधा जी की जो विद्या ही वो एक तुंग विद्या रूप में धारण किया। बोले चित्रा, चित्रा मतलब आर्ट, जो चित्र में अंकन में चित्र अंकन में सर्वश्रेष्ठ है। इसलिए कहती जो सखियां और कोई नहीं, ये राधा रानी के अंदर में जो क्वालिटी, जो क्वालिफिकेशन है, जो एक एक जो सेवा की भावना, कहती ये एक एक अलग अलग जो रूप धारण करती है, ये सब सखियां अनंत रूप में, अनंत करोड़ रूप में राधा रानी ये अनंत रूप में ये सखी रूप धारण करती है। इसलिए ब्रह्मा जी कहते हैं आनंद चिन्मय रस प्रतिभाविता भी स्थाभिर एव निज रूप कला तयावी। इसलिए ब्रह्मा जी कहते हैं
हैं कदी ये सब सखियां जो है बोल आनंद चिन्मय रस की वो एक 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 मूर्ति स्वरूपिणी ये सब सखियां हैं। ये राधा रानी ही बहु रूप में धारण की, बहु रूप में जब रासलीला करते हैं तभी तो आनंद आएगा। फिर कृष्णदास कविराज गोस्वामी उदाहरण देते हैं जैसे एक तमाल वृक्ष, तमाल वृक्ष देखे हो, तमाल वृक्ष कि देखे नहीं, तमाल वृक्ष, तमाल वृक्ष देखने में सुंदर है लेकिन वो सुंदर तो है ही है लेकिन उसमें जब एक लता चढ़ जाती है उसमें और भी सुंदरता दिखता है। कहते लता कौन है, कहते श्री राधा रानी। लता तो सुंदर है लेकिन अगर उसमें पत्ता आ जाए इसमें और सुंदर। कहती है पत्ता कौन है, बोले सखियां। लेकिन अगर सुंदर सुंदर मंजरी उसमें सुंदर सुंदर फूल आ जाए फिर कितना सुंदर लगेगा, वो बहुत सुंदर लगेगा। कहते उसी तरह कृष्ण तो सुंदर है ही है लेकिन जब कृष्ण के पास में सब राधा रानी होती है ना तो कृष्ण और भी सुंदर लगते हैं। लेकिन वो तो सुंदर है लेकिन जब अष्ट सखियों को बीच में होते हैं और भी सुंदर लगते हैं। लेकिन जब मंजरियों को साथ में होते हैं कृष्ण और भी कृष्ण सुंदर लगते हैं। इसलिए कृष्ण ही राधा जी राधा रानी ही ये अलग अलग सखी रूप में अनंत अनंत रूप में राधा रानी कृष्ण सेवा के लिए ये सब रूप धारण की। कहते जो ललिता सखी है कहते भैया इनकी क्या विशेषत्व है, ये ललिता सखी का क्या विशेष काम है। कहती है ललिता सखी का गांव का नाम है ऊंचा गांव। ऊंचा गांव गए हो बरसाना में, वहां पर ऊंचा गांव ललिता सखी का गांव है। ऊंचा गांव मतलब सबसे जो गांव ऊंचा गांव, देखना वो गांव सबसे ऊंचा है। कहते ललिता सखी कौन है, बोले सबसे ऊंची सखी है। जैसे सखियों में वो सर्वश्रेष्ठ है कहते उनका गांव भी सर्वश्रेष्ठ, उनका गांव भी सबसे श्रेष्ठ गांव है श्री ललिता सखी का गांव है। इसलिए हम कहते हैं ना राधा कृष्ण प्राण मोर युगल किशोर जीवने मरने गति हार नाही मोर कालिंदीर कोले के लिए कदंबे रवाना रतन विदीर ऊपर बसव दुजान श्याम गौरी अंगे दिवचुआ चंदनी गंदा श्याम रजुलाब कवे हरियोक चंद्रा ललिता विशाखाली जत सखी अज्ञान परिव सेवा चरणारविंद। श्री नरोत्तम दास ठाकुर कहते हैं कहते हम डायरेक्ट कृष्ण सेवा हम कर ही नहीं सकते, कृष्ण सेवा नहीं कर सकते और डायरेक्ट राधा जी की भी सेवा नहीं कर सकते हैं। इसलिए फिर हमें क्या करना पड़ेगा, बोले पहले सबसे पहले श्री नरोत्तम दास ठाकुर कहते हैं कबे लोकनाथ मोरे संग लिया जावे श्री रूप पाद पद्म मरे समर्पिवे। लोकनाथ दास गोस्वामी कौन है, ये नरोत्तम दास ठाकुर जी का बोलिए उनके गुरु है, ये इनकी गुरु है। सबसे पहले हमें गुरु जी अपना हाथ पकड़ करके कहाँ ले जाएंगे, हमें गुरु जी ले जाएंगे उनको गुरु जी के पास में है। तो उनको गुरु जी क्या करेंगे, उनको गुरु जी के पास में ले जाएंगे, उनको गुरु जी उनको पास में फिर जा करके श्री रूपमंजरी के पास में पहुंचेंगे। फिर रूपमंजरी क्या करेगी, फिर उनको लेकर के श्री ललिता के पास में पहुंचाएगी। फिर ललिता क्या करेगी, राधा रानी पूछेगी ये नई सखी कौन है, हाँ ये नई सखी कहाँ से आई, बोले एक नई सखी आई है, यानी ये एक नई सखी आई है। फिर ये ललिता लेकर के हम क्या करेगी, श्री राधा और कृष्ण की सेवा में वो हमें नियुक्त करेगी। इसलिए सबसे पहले हमें कौन लेने वाले हैं, कहते श्री गुरु जी, सबसे पहले हमें गुरु जी हाथ पकड़ करके हमारे ले जाएंगे। फिर उनको गुरु जी ऐसे करते करके परंपरा के द्वारा श्री उनको पास में हम पहुंचेंगे। हम डायरेक्ट जुगल सेवा हमें प्राप्त
हो ही नहीं सकती है, उनको हो ही नहीं सकती। इसलिए कहती जो ललिता सखी है, कहती ये भगवान की क्या क्या सेवा करती है, कहती इसके पिता माता का नाम क्या है, कहते इनके पिता माता का नाम है, हैं, कहते एक का नाम विशोक है पिताजी का नाम, और मैया का नाम श्री शारदा है। कहते अगर उनका जो पिताजी कहीं पावन गोपी भी, पिताजी का नाम पावन गोपी बताया, कहते अगर पिताजी का गुण अगर बेटी में आए ना, नहीं तो पिताजी का चेहरा अगर वो बेटी में आए, वो बेटी को बहुत सौभाग्य मानी जाती है। अगर मैया का गुण अगर बेटे में आए, वह उसका रूप अगर बेटे में आए, वो जो बेटा होता है वो बड़ा सौभाग्यवान होता है। हाँ, अगर बेटा को अंदर में आए वो बड़ी लक्की होता है, बड़ी सौभाग्यवान। इसलिए कहते हैं विशाखा के जो पिताजी है, कहते ये पिताजी बड़े दयालु है, पिताजी बहुत ही दयालु, इसलिए उनका जो गुण है कहते ये ललिता सखी के अंदर में होने का नाते ये ललिता बड़ी दयालु, ललिता बड़ी दयालु। इसलिए श्री इनके अष्टक में कहते हैं अगर ब्रज में हर कोई लड़की जन्म ग्रहण करती है, कहते ब्रज में जो लड़की जन्म लेती है वो लड़की कोई साधारण नहीं, ये करोड़ों करोड़ों पूर्व जन्म की साधन से है। इसलिए पहले स्वरूप सिद्धि को बाद में जब वस्तु सिद्धि का समय आता है तभी वस्तु सिद्धि में कहते उस समय वो जो व्यक्ति वो प्रकट ब्रज में जन्म लेता है। आप लोग समझ रहे हो, एक होता है स्वरूप सिद्धि और एक वस्तु सिद्धि। स्वरूप सिद्धि मतलब होता है हर जीव के अंदर में भगवान के प्रति एक भाव, व्यक्ति दास्य हो सख्य हो बात्सल्य हो मधुर हो, एक एक जो रस विद्यमान है, भजन करते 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 वो भाव जो प्रकट होता है, फिर उसको जोग माया लेकर के जहाँ पर भगवान की लीला हो रही है वो प्रकट धाम में उन पर जन्म लेता है, हैं जन्म लेता है। अगर ब्रज में कोई छोटी बेटी अगर जन्म लिया ना, एक होता है रुचि परीक्षा, रुचि परीक्षा आपको पता है, रुचि परीक्षा पता है, रुचि परीक्षा मतलब होता है जब बच्चा अपना गुठन पर चलता है, हैं तो उसको सामने बहुत सारी चीज रख लेते हैं, पैसा रख लेते हैं, छतरी रख लेते हैं, पुस्तक रख लेते हैं, उसके सामने तलवार लग लेते हैं, फिर वो बच्चे को छोड़ देते हैं, फिर वो बच्चा धीरे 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 जा करके जो चीज को जा करके पकड़ता है उसी से उसको पता चलता है भविष्य में ये क्या बनने वाला है, ये बच्चा भविष्य में क्या बनेगा, उसको कहते रुचि परीक्षा कहते हैं। इसलिए जब ललिता सखी को पता चलता है कोई ब्रज में कोई छोटी कोई बालिका जन्म ग्रहण की, इसलिए ललिता राधा रानी की वस्त्र को ले जाती है, वस्त्र लेकर के जो रुचि परीक्षा में अलग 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 चीज रखते हैं ना, उसमें राधा रानी के कपड़े को रख लेती है। अगर वो छोटी बच्ची अपना अपना गुठर पर चलते चलते अगर राधा रानी के कपड़े को अगर पकड़ लेती है ना, वो समझ जाती है ये जब बड़ी होकर के ये राधा जी के दल में आने वाले, ये सी राधा रानी की सखी बनने वाले, क्योंकि वहां पर चंद्रावली का सखी भी है और भी पांच तरह का वहां पर सखियां है, इसलिए ततस्थ विपक्ष सोपक्ष अलग अलग गोपियां है, लेकिन उससे पता फिर ललिता की उसको प्रति नजर रहता है, ये कौन है हमारे दल की है, ये कौन है हमारे दल की, ये सखी है, ललिता की नजर रहती। इसलिए कहते अगर ब्रज में किसी की अगर भावना ये हो क्या है हम से राधा जी की अनुगत्य में हम जुगल सेवा करना चाहते कृष्ण सेवा, अगर किसको अंदर में थोड़ी सी अगर भावना ये ललिता सखी को पता चले ना, ये ललिता सखी अपना प्राण दे करके उनको पता चलता है ये हमारी दल की है, ये दल हमारी दल की है, फिर तो उनको कोशिश करती है कैसे ये जुगल सेवा को कैसे प्राप्त करे, ये ललिता सखी प्राण दे करके उसको क्या करती है ठाकुर जी की सेवा में, हाँ राधा कृष्ण की जुगल सेवा में लगा देती है। ये ललिता सखी बड़ी दयालु बड़ी कृपालु, इसलिए कहते विशेष करके उनके अधीन में तीन सखियां रहती हैं इनके गण में। बोले कौन कौन है, बोले एक है अनंग मंजरी, दूसरा है लवंग मंजरी, तीसरा है श्री रूप मंजरी। कहते जो तीन सखी है इनकी ये विशेष, ये तीन सखी इनके अनुगत्य में इनकी सेवा करती हैं ये तीन सखियां, और फिर इनको फिर और आठ सखियां,
इनके अनुगत्य में आठ सखी इनकी अनुगत्य में सेवा करते हैं। कहते जो ललिता सखी कहते इनका वस्त्र का रंग क्या है। ललिता सखी जैसे आप लोग सभी का एक एक प्यारा रंग होता है ना, कोई लाल रंग के, कोई गुलाबी रंग के, कोई नील रंग के, सभी को एक एक रंग पसंद होता है। लेकिन ललिता सखी का रंग का वस्त्र का रंग क्या बताओ, किसको पता है? ग्रीन कलर, ग्रीन कलर है। और कोई कलर है? मोर के इसको पता है। इसलिए कहते जो ललिता सखी का जो वस्त्र का जो रंग है ना, वो जिसमें मोर पंख लगा हुआ हो, जिसमें मयूर पंख की, जिसमें कारीगरी हो मयूर पंख की, ललिता उसी रंग का वस्त्र को धारण करती है। मतलब क्यों ये मोर पंख उसको ज्यादा प्यार क्यों? क्योंकि ये मोर पंख में श्री राधा रानी का नाम लिखा हुआ है, राधा रानी की नाम लिखा हुआ है। इसलिए मानो ललिता अपना संपूर्ण शरीर को राधा रानी की है नाम को द्वारा ही वो ढक करके रखी। क्यों? ये राधा जी की ये प्रिय सखी श्री ललिता सखी है। कहती है भगवान की जो सेवा करती है, इनकी मुख्य सेवा क्या है? जैसे राधा कृष्ण की जो सेवा करती है, कौन सा सेवा इनकी सबसे मुख्य सेवा बताओ? कपड़ा तो बता दिया, मैंने कहा मुख्य सेवा क्या है, किसको पता है? इसलिए बोले तांबूलम भक्त ललिता। कहते इनका जो सेवा है तांबूल, तांबूल मतलब समझते तांबूल, बिटल पान की बिड़िया है। ये बड़ी सुंदर पान की बिड़िया ये बनाती है कौन? ये ललिता सखी है। और उसका अंदर बहुत, इधर तो पान कोई खाते नहीं इसी देश में, लेकिन हमारे इंडिया में ये बहुत बड़े शौकीन है, बंगाल उड़ीसा और उधर पान की बहुत बड़ा शौकीन है। उसका अंदर बढ़िया बढ़िया मसाला डाल करके खाने का बाद में पहले उसको राजा महाराज खाते थे, कृष्ण भी खाते हैं। इसलिए ललिता सखी बड़े सुंदर पान की बढ़िया बना करके उसके अंदर बड़े सुंदर मसाला डाल करके, और जब पान खाओ ना ये होठ क्या तो लाल हो जाता है, इसलिए लिपस्टिक लगाने का जरूरत नहीं। लिपस्टिक लगा देना, और लिपस्टिक नहीं लगाते तो पान खाने से अपनी आप जो होठ है ना वो अपने आप होठ लाल हो जाता है, और मुंह से बड़ी सुंदर से मसाला देते है ना, बड़े सुंदर मुंह से खुशबू निकलती है। इसलिए वो पान की जो बिड़िया जो सेवा श्री ललिता की, ये मेन ललिता की ये सेवा मेन सेवा है ललिता सखी की। कहती है ललिता सखी जो गाती है भजन है, ललिता सखी जो भजन गाती है वो अलग अलग राग है। कहते ना अलग अलग राग में अलग अलग भजन गाती है। कभी इनकी सबसे प्रिय राग क्या है? कभी दो राग से ये भजन गाती है, दो राग से। पहला एक राग है भैरवी, भैरवी राग, जानते हो भैरवी राग? भैरवी राग कहते सवेरे जो भजन गाते हैं ना, सवेरे एक स्वर से भजन गानी चाहिए, एक दोपहर का भजन एक अलग राग होता है उसमें स्वर से, और शाम को जो भजन गाते हैं वो अलग राग होनी चाहिए, हर समय अलग अलग राग, एक ही राग से नहीं गाते हैं। इसलिए सवेरे का जो राग से जो भजन गाते हैं उसका नाम भैरवी है। ये एक राग है, जैसे हम कहते हैं ना मंगल श्री गुरु गौर मंगल मुरारी मंगल श्री राधा कृष्ण जुगल प्रीति मंगल निशांत लीला मंगल उदाए मंगल हरती जागे भक्तता हृदय। देखो ये एक राग हो गया, इसको कहते भैरवी राग है, सबर सबर जो गाते हैं। लेकिन फिर जब हम फिर शाम को गाते हैं ना, सब शाम को भजन गाते हैं, देखना उसका राग अलग राग है, वो एक ही राग से नहीं, सबर एक राग शाम को है अलग राग से फिर भजन गाते हैं। इसलिए सबर राग को भैरवी राग कहते हैं। और एक राग है कलिंगड़ा एक राग है, और एक राग ये सब जब कोई संगीत सीखते हैं ना, हारमोनियम सीखते हैं, संगीत सीखते हैं, फिर उनको ये पता चलता भैरवी राग क्या,
ये सब राग क्या, इससे पता चलता है। अभी हम लोग आप लोग बाहर में नहीं सीखते, नहीं राग सीखते नहीं, इसलिए आप लोग अंदर हमारे अंदर में ये ज्ञान नहीं। इसको दो राग से कहते ललिता सखी, जैसे म्यूजिक के बजाय कोई अच्छे मृदंग खेलता है, कोई बंसुरी खेलता है, कोई अलग अलग करते है ना। कहते जो ललिता कौन सा बाजा खेलती है, कौन सा वाद्य को बजाती है, बताओ कौन सा वाद्य बजाती है। हाँ बीणा, जानते हो बीणा, जो बीणा ऐसे ऐसे है, जो उसको जो बीणा बजाते हैं उसको क्या बोलते हो तुम्हारे देश में, क्या बोलते हो बीणा को, वायल। हाँ इसलिए, हाँ इसलिए वो बीणा कहते हैं इनका जो सबसे जो प्रिय वाद्य है, सुंदर ये बजाती है, वो सुंदर बीणा बजाती है, अद्भुत ये बीणा बजाती है श्री ललिता सखी है। कहते इनकी भाव क्या है, इनकी भाव क्या है, कहते इनकी जो भाव है कहते खंडिता। कहते भैया खंडिता मतलब क्या है, हैं बोले खंडिता मतलब होता है जैसे राधा कृष्ण दोनों हैं अपना तोते को द्वारा आज कहाँ पर कुंज बनेगा, राधा कृष्ण आज कहाँ मिलेंगे, इनकी मिलन कहाँ होगी, इसलिए कभी कृष्ण राधा जी को पास में और राधा कभी कृष्ण को पास में, उनके तीन तोते हैं, हैं कहते राधा कृष्ण के तीन तोते हैं। बोले को तीन तोते कौन कौन है, कहते हैं मंजूभाषी, मंजूभाषी मतलब जो तोता बहुत मीठा बोलता है, और एक है विचक्षण, विचक्षण मतलब वो तोता बड़ा चतुर है, तीसरा है सुभा, सुभा मतलब मंगल है। इसलिए राधा जी के ये तीन तोते हैं, इसलिए आज कहाँ कुंज बनेगा, कभी कृष्ण कुंज बनाते हैं, कभी राधा रानी कुंज बनाती हैं, आज ये दोनों का मिलन कहाँ होएगी, हैं कहाँ मिलन होएगी, कभी ये तोता जाकर के दोनों को खबर देती हैं आज तुम दोनों यही मिलेंगे, जैसे कृष्ण को बोल दिए यहाँ पर मिलेंगे, कभी राधा रानी आकर के अपना सखियों को साथ में कृष्ण के लिए सुंदर कुंज बनाते हैं। लेकिन जब कुंज बनाते हैं कृष्ण ने बताया देखो आज श्याम सुंदर इतने बजे श्याम सुंदर आज आएंगे, आज तुम्हारे मिलन होगी, लेकिन किसी कारण से कृष्ण नहीं आ पाए। जब नहीं आ पाते हैं कहती है सखियों का काम क्या है, तब राधा रानी दुखी हो जाती है, हो ना हो कृष्ण चंद्रावली को पास में तो चले नहीं गए, चंद्रावली जानती हो, कहती ये कृष्ण की सबसे दो प्यारी सखी है, कौन कौन है, एक है राधा रानी और एक है श्री चंद्रावली, कृष्ण की सबसे प्यारी सखी ये दो है, हैं ये दो है, इसलिए ये चंद्रावली कभी चाहती है कृष्ण मेरे पास में आ जाए, कभी राधा रानी चाहती कृष्ण मेरे पास में आ जाए। अगर किसी कारण से कृष्ण अगर श्री चंद्रावली को पास में चले गए, अगर राधा रानी को पता चले ना, अभी प्रभु जी बता रहे थे ना, फिर श्री राधा रानी मान करके देखो दिखा रहे थे ना, राधा रानी मान की है, आप लोग तो घर में मान करती होगी, मान करती होगी, इसलिए आपको कोई मनाते होंगे, इसे देखो राधा रानी यहाँ पर मान करके बैठी है और कृष्ण उनको मना रहे हैं और राधा रानी मान नहीं छोड़ रही है, मान नहीं। देखो अभी प्रश्न है यहाँ पर, ऐसे लगता है जैसे हम घर में मान करते हैं, कभी कभी हमारा पति हमें मनाते हैं, कभी कभी पति हमें मनाते हैं, अभी प्रश्न है क्या राधा रानी ऐसे ही मान कर रही है, राधा रानी क्या ऐसे ही मान कर रही है, ऐसे लगता है जैसे ज्वेलर्स होता है ना, जैसे तुम्हें पता चला तुमको जो पत्नी को पता चला मेरे जो पति है और किसी लड़की को प्रेम कर रही है, मेरे पति छुप छुप कर किसी दूसरे लड़की को मेरे पति प्रेम करता है, फिर अगर पत्नी को पता चले क्या होगा, पत्नी मान कर गई, बोले वहीं पर जाओ जहां से आए वहीं जाओ, यहाँ आने का कोई जरूरत नहीं, हाँ यहाँ आने का कोई जरूरत नहीं, तुम वहीं पर जाओ, हाँ वहीं पर रहो, जरूरत नहीं। कहते यहाँ क्या राधा रानी वो जलस भावना है ना, वो जलस भावना है ना, तभी तो मान करते ना, क्यों आते भैया मेरे के राधा रानी के अंदर में क्या यही भाव है, कहते नहीं ये दिल पर है, ये जगत में ही, ये जड़ जगत में ही ये सब चीज दिखता है, ईर्षा द्वेष कलह ज्वलस इस मर्त्य जगत में, लेकिन उसी जगत में ये वस्तु नहीं, इसलिए राधा रानी पर क्यों मान करती है,
प्रश्न आता है पर राधा रानी क्यों दुखी होकर क्यों बैठी हुई, कृष्ण मनाना चाह रहे हैं राधा रानी मान नहीं रही है, क्यों कारण क्या? कहते कारण है उनका नाम ही राधा है, राधा मतलब होता है जो कृष्ण को संपूर्ण रूप में जो सैटिस्फाई करे, कृष्ण को संपूर्ण रूप में जो आनंद दे, इसलिए राधा रानी मान करके बैठी हुई। उनको पता है अगर कृष्ण मेरे पास में रहते ना, अगर मेरे पास में आते तो इनको पूर्ण रूप में आनंद मैं दे सकती थी, मैं जैसे आनंद इनको दे सकती थी जितने इनकी सेवा पूजा मैं कर सकती हूँ और कोई भी इनको इतने सैटिस्फाई नहीं कर सकते, इसलिए राधा रानी मान करके बैठी हुई। मेरी जो सेवा है हा? मेरी जो सेवा, राधा मतलब जो आराधना करती है, सेवा करती है, जो मैं मेरी सेवा को दूसरे छीन लिया, आज मैं कृष्ण का सेवा नहीं कर पाए, कृष्ण को पूर्ण रूप में आनंद नहीं दे पाए, इसलिए राधा रानी यह मान करती है। अभी प्रश्न है फिर उनका जो दो सखी में जो चंद्रावली, फिर चंद्रावली को क्यों प्रकट होगी, चंद्रावली कौन है? कभी और कोई नहीं, राधा रानी ही ये चंद्रावली रूप में राधा रानी प्रकट हुई और कोई नहीं है। फिर प्रश्न है फिर कृष्ण फिर चंद्रावली रूप में राधा रानी क्यों फिर दूसरे को प्रकट की, वो अकेली होती तो कृष्ण उनको पास में रहते, कृष्ण की सेवा वही करती, फिर ये चंद्रावली को फिर क्यों प्रकट करती, क्या कारण है? बोले बड़ी रहस्य बात है, ये बड़ी रहस्य बात। उदाहरण देते हैं, जैसे एक पति उसका एक पत्नी, एक पति की एक पत्नी, पत्नी जानती है अगर मैं खाना दूंगी तो तब तक खाना इनको मिलेगा, अगर मैं खाना नहीं दूंगी खाना कहाँ से मिलेगी, खाना कहाँ से मिलेगी, मैं इनको कपड़ा प्रेस करूंगी तभी तो प्रेस होगी, मैं इनकी सेवा करूंगी तभी तो सेवा होगी इनकी, नहीं तो इनको सेवा कहाँ से होगा, वो अकेली हो ना, क्योंकि एंट जाती है, है? मैं नहीं करती तुम कर लो। लेकिन अगर एक व्यक्ति का अगर दो पत्नी हो, दो व्यक्ति हो ना, वो फिर दोनों क्या, दोनों में कंपटीशन लग जाएगी, दोनों में कंपटीशन लगेगी, हम इनको कितने इतना सेवा इनकी करें जैसे मेरे को छोड़कर वो कहीं नहीं जाए, कि अगर मैं सेवा नहीं करूं तो दूसरी है ना, फिर दूसरी फिर वो सेवा करके क्या करेगी, जहां सेवा ज्यादा मिलेगा, जहां उनको अटेंशन ज्यादा मिलेगा तो वही भी जाएंगे ना, फिर मेरे पास में रहेंगे। इसीलिए राधा रानी उन्होंने और एक रूप में चंद्रावली रूप में प्रकट होगी, क्यों? सेवा की कंपटीशन के लिए, हम ऐसे कृष्ण को सेवा करें, इतने प्यार दे, इतने प्रेम दे, कृष्ण मेरे को छोड़कर और कहीं जाए नहीं, इसलिए कृष्ण राधा रानी दूसरे रूप में श्री चंद्रावली रूप में प्रकट होगी, इसलिए अनंत रूप में राधा रानी कृष्ण की सेवा करती है। इसलिए इनका जो है कहते इनका जो भाव है बोले खंडिता, खंडिता मतलब होता है जैसे कृष्ण बोले हम इसी समय पर मैं आऊंगा, लेकिन कृष्ण आए नहीं। अभी राधा रानी बड़ी दुखी हो जाती है, कृष्ण क्यों नहीं आए, कृष्ण क्यों नहीं आए, हो ना हो उनको दूसरे सखी तक ही ले नहीं गई। इसलिए राधा रानी जब दुखी होती है उनकी दुखी से ये दुखी हो जाती है, क्योंकि इनका काम क्या है, सखियों का काम क्या है, इनका काम है राधा कृष्ण प्राणम और जुगल किशोर, जीवन मरण गति आर ने मोर, इसलिए केवल इनकी एक ही भाव है कब राधा कृष्ण दोनों को हम मिलन करवाए, अब इनकी मिलन होने पर फिर इनको आनंद है, इनके मिलन से ही इनको अलग रूप में आनंद की जरूरत नहीं, जब राधा कृष्ण दोनों मिलते हैं मिलने पर इनको अपने आप सारे आनंद की प्राप्ति होती है। इसलिए कृष्ण को जितने आनंद मिलता है ना उससे करोड़ों गुण राधा रानी को आनंद मिलती है, करोड़ों गुण ज्यादा राधा रानी को, राधा कृष्ण की जो आनंद मिलता है उससे करोड़ों गुण ये सखियों को आनंद मिलता है, हैं? इनका मिलन में ही इनका सुखी है। इसलिए इनका जो भावना क्या है कहते खंडिता भाव है, कहते भैया इनकी जो स्वभाव क्या है, कहते इनकी स्वभाव क्या है, कहते प्रगल्भा। इसलिए तीन तरह का नायिका होती है, एक मुग्धा और एक का नाम होता है प्रगल्भा। बोले प्रगल्भा का मतलब क्या होता है, प्रगल्भा का मतलब होता है जो बोलने में बड़े तेजी है, ये जो ललिता है ना ये बोलने में बड़ी तेज है, बड़ी तेज, हम कहते ना भैया ये तो बड़ी तेजी है, है?
इसका सामने टिकना तो बड़ा कठिन, बड़ा तेजी है। ललिता बड़ी तेजी सखी है, इतना तेजी है ना, अगर कभी राधा कृष्ण दोनों खेल रहे हैं, हैं? कभी कभी पासा खेलते हैं, कभी राधा रानी हारती कृष्ण हार जाते हैं, लेकिन ये ललिता राधा जी की पक्ष में, ये ललिता राधा जी की पक्ष में रहती है, है? इसीलिए राधा जी के पक्ष में रखकर अगर कृष्ण कुछ बोले ना, ललिता बीच में टक पर दे, ज्यादा बोलो मत, चुप रहो, तेरे को मैं जानता हूँ, हैं, तुम्हें हम सब अच्छे तरह से जानता हूँ, ज्यादा बोलने का जरूरत नहीं। कभी भी राधा रानी को हैं कभी भी नीचे दिखाना नहीं चाहती, हर समय राधा रानी हमारी उच्चा में रहे, कृष्ण नीचे हो जाए, हाँ राधा रानी हमारी हर समय राधा जी उच्च में रहे, राधा जी कभी हारे नहीं। इसलिए श्री रघुनाथ दास गोस्वामी कहते हैं, हम लोग जो रूपानुग वैष्णव है इसका क्या मतलब है, अगर पूछा जाए भैया कृष्ण को साथ में तुम्हारी क्या संबंध है, बोले कृष्ण को साथ में हमारा कोई संबंध नहीं, किस कृष्ण हमारे कुछ नहीं लगते, कृष्ण हमारे कोई कुछ लगते नहीं, बोले फिर तुम्हारे कौन क्या लगते हैं, बोले हमारे तो डायरेक्ट संबंध है श्री राधा रानी को साथ में, हम श्री राधा रानी की सेविका है, राधा जी की हम सेविका है। बोले फिर कृष्ण कुछ लगते नहीं, बोले हाँ कृष्ण लगते तो है लेकिन दूर से संबंध है, इनको साथ में हमारी जो नजदीक का संबंध है, किसको साथ में, श्री राधा रानी को साथ में, कृष्ण को साथ में हमारा दूर संबंध है, इसलिए कृष्ण का साथ में संबंध है, चूंकि ये जो कृष्ण राधा रानी का श्री प्रियतम लगते हैं, इनके श्री प्रियतम लगते हैं, इसलिए दूर से संबंध है, इनको पास में हमारे कोई निकट का संबंध नहीं। बोलो श्रीमती राधा रानी की, जोर से जयकार दो, बोलो श्रीमती राधा रानी की, बोलो श्री ललिता सखी की। इसलिए कहती है जो ललिता सखी अनंत अनंत रूप में राधा कृष्ण की, ये अनंत अनंत रूप में राधा कृष्ण की ये सेवा करती है, हैं? इसलिए कहीं भी राधा कृष्ण का मिलन हो, कहते मिलन का काम कौन करवाती है, कहती ललिता सखी के बगैर इनको कोई मिलन नहीं करा सकती है। अगर कभी राधा रानी मान कर ले, नहीं तो कभी कृष्ण मान कर ले, है? हम लोग गए बरसाना, गए ना बरसाना, गए होंगे बरसाना, कौन कौन गए बरसाना, बरसाना गए कौन कौन गए बरसाना, बरसाना जैसे हम परिक्रमा लगते हैं, बरसाना की हम परिक्रमा लगाते हैं, वहां पर एक स्थान आता है जिसका नाम मोर कुटी है, गई हो कि नहीं, ब्रज में गई नहीं, बरसाना नहीं गए हो, बरसाना नहीं गए, वृंदावन गए कि नहीं, वृंदावन गए थे ना, तो बरसाना तो गई होगी, हाँ कि ये बरसाना नहीं गए, नहीं गए, कहते बरसाना नहीं गए, नहीं गए, टूर में नहीं था, वृंदावन गए, बरसाना कैसे नहीं गए, वो तो पास में ही है, एक बार गाड़ी में जा चल जाते नंदगांव बरसाना जावर कोकिलावर, हैं, ये सबके सब एक साथ में ये सारे दर्शन हो जाते हैं, हाँ, एक दिन में सारे हो जाते हैं, वृंदावन गए वहां नहीं गए ऐसे थोड़ी हो सकता है, एक दिन में ये सब दर्शन हो जाते हैं, पूरा पूरी दर्शन एक दिन में हो जाती है। इसलिए बरसाना में वहां पर एक मयूर कुटी है, वहां पर बरसाना में मयूर कुटी है, कहते जो मयूर कुटी में पहले एक समय राधा कृष्ण दोनों बैठे हुए थे, और दोनों बैठे हुए थे और सामने एक शीशा थी, हैं, और दोनों को जो मुंह का जो परछाई वो शीशा के ऊपर में दोनों का परछाई पड़ रहा था। इतने में राधा रानी कृष्ण से कहते, बोले श्याम सुंदर, बोले बताओ, बोले मैं कितने सुंदर थोड़ा वर्णना करो, मेरे जो मुखमंडल है ना थोड़ी सी, मेरे मुख कैसे है थोड़ी सी आप वर्णना करो। इतने में कृष्ण ने कहा, देखो राधे तुम्हारी जो मुख है चंद्रा, थोड़ा रुक गए, रुक करके बोले आननी, मतलब तुम्हारी जो मुख है ना चंद्र जैसे तुम गोल है, बोले तुम बहुत सुंदरी हो, हैं, जैसे चंद्रमा जैसे तुम्हारे मुंह एकदम गोल जैसे चंद्रमा जैसे। लेकिन उन्होंने पहले बोल दिया चंद्रा, अभी राधा रानी को तो बड़ा क्रोध आ गया, चंद्रा बोल की शादी आता है, हाँ इसलिए तुमने चंद्रा, लेकिन बाद में बोले आननी, आननी मतलब तुम्हारी जो मुंह है वो चंद्र जैसे तुम्हारी मुखमंडल है, तब राधा रानी को तो क्रोध आ गया,
बोले जानते हो चंद्रमा में अब चंद्रा को चंद्रमा को साथ में मेरे मुखमंडल को उदाहरण दिया ना, बोले हाँ, बोले चंद्रमा में बहुत सारे दोष है, आप देखना पूर्णिमा में चंद्र पूर्ण है, लेकिन जब प्रथमा द्वितीय करते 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 देखना जब अमावस्या आता है ना, पूरा चंद्रमा खत्म, पूरा चंद्रमा काला हो जाता है। राधा रानी कहती है मेरे जो मुख चंद्र है क्या कभी मेरे सुंदरता बढ़ती है कभी घटती है, लेकिन मेरे मुखमंडल तो हर समय पूर्ण चंद्र है, मेरे मुखमंडल हर समय ये पूर्ण चंद्र जैसे मेरे मुखमंडल है, हैं? बोले चंद्रमा में देखना उसमें एक दाग है, स्पॉट है, चंद्रमा में काला दाग है। राधा रानी बोले मेरे मुखमंडल में कोई दाग दिखा है, हैं? मेरे मुखमंडल में तो कोई दाग है ही नहीं है। फिर चंद्रमा कहाँ से प्रकट होता है, बोले समुद्र से, समुद्र का पानी नमकीन है, समुद्र का पानी कैसे है वो एकदम नमकीन है, बोले क्या मैं नमकीन से प्रकट हुई हूँ, एकदम राधा रानी को क्रोध आ गया, बोले जैसे आप काले हैं ना ऊपर काले, अब अंदर में भी काले हैं, अब दोनों काले ऊपर काले और भीतर काले मेरे मुंह। तब कृष्ण ने समझाने के लिए कोशिश किया, बोले देखो राधे चंद्रमा में बहुत गुण भी है, आप देखना दिन में सूर्य किरण से है, सूर्य किरण में हम लोग एकदम तप ताप ताप आता है सूर्य किरण से, लेकिन रात वो चंद्रमा प्रकट हो जाए, देखना चंद्रमा प्रकट होने से रात को सो जाओ सवेरे फिर उठोना शरीर में ताकत आ जाती, बोले कहाँ से, बोले ये चंद्रमा से एक तरह का औषधि निकलता है, मेडिसिन निकलता है, हैं? उसका रे जैसे एक तरह का मेडिसिन निकलता है, सवेरे उठकर देखना शरीर में फिर ताकत आ जाती है, इसलिए चंद्रमा से ही जितनी सारी मेडिसिन जितने वृक्ष में औषधि सब चंद्रमा से निकलती है, हैं? इसलिए चंद्रमा में बहुत सारी गुण है, लेकिन राधा रानी तो मानी नहीं, हाँ राधा रानी मानी नहीं, राधा रानी मान करके बैठी गई, इतने में अभी क्या होगा, लेकिन राधा रानी तो मान कर दी, लेकिन मान करने पर भी हैं कहते मान करने पर भी कभी राधा रानी फिर मान क्यों करती है, अभी प्रश्न है। फिर राधा जैसे आप घर में पति पत्नी में अगर लड़ाई हो जाए तो ना पत्नी कभी मान कर लेती है बात नहीं करती, ऐसे क्या राधा रानी मान कर लेती, राधा रानी क्या ऐसे मान कर लेती, फिर नहीं। अब देखना ये जब उसका जो परछाई है ना इसी जगत में जो मान है ना उनका रिफ्लेक्शन है ये परछाई। आप देखना पति पत्नी में अगर लड़ाई होगी है किसी बात को लेकर दोनों में लड़ाई होगी, आप देखना चार पांच दिन के लिए बात ही नहीं करते दोनों है, कोई किससे बात नहीं करते, जब बात नहीं करता अपने चार पांच दिन के बाद में जब फिर दोनों बात करते ना उसमें एक मिठास आती है, उसमें एक अलग आनंद आता है, अब अनुभूति है कि नहीं, हाँ। इसलिए कभी जो मान है ना कभी ये प्रेम को बढ़ाने वाली ये मान है, इसलिए अभी राधा रानी तो मान करके बैठी गई, लेकिन मन में क्या इच्छा कृष्ण से बोले, अभी कृष्ण मनाने के लिए कोशिश की लेकिन राधा रानी मानी नहीं, कृष्ण भी दुखी राधा रानी भी दुखी है, अभी इसका समाधान कौन करेगा, अभी राधा कृष्ण को मिलन कौन कराएगा, ललिता, यही ललिता को यही ललिता से किए ना, फिर तो दोनों को कैसे मिलन होगा, फिर कृष्ण लास्ट में ये ललिता को पास में जाती हैं, यही परामर्श देती हैं आप क्या करके फिर राधा रानी से मिल सकते हो, इसलिए इन्हीं यही दोनों को मिलन कराने वाले है। तब कृष्ण लास्ट में ललिता को पास में जाते बोले ललिता बताओ अभी राधा रानी को मनाए तो मनाए कैसे बताओ, तो ललिता बोलती है देखो राधा रानी को मोर का नृत्य बहुत प्यारा है, मोर नृत्य बहुत उनको प्यारा है, इसलिए अब मोर बन करके नृत्य करो। अभी कृष्ण ने क्या किया एक मोर बन गए, मोर बन करके बड़ी सुंदर पंख फैला करके मोर नृत्य देखे हो, कौन कौन मोर नृत्य देखे हो, मोर नृत्य देखे हो नहीं देखे ना, बड़ा सुंदर मोर का नृत्य पंख फुल करके थिरक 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 करके बड़ा सुंदर मोर नृत्य करता है, इसलिए राधा रानी तो वो मोर को देख करके एकदम उनका नृत्य देख देख करके बड़ा मोहित तो हो रही थी, बड़ी सुंदर नृत्य है, है? अभी राधा रानी का जो मन है वो एकदम पूरा वो मयूर का प्रति आसक्त हो गया,
इतने में राधा रानी ललिता से बोलते, ललिता ये बताओ मेरा मन कभी कृष्ण के सिवाय, कृष्ण को छोड़ करके मेरा मन कभी और किसी में नहीं लग सकता है। ललिता तो केवल कृष्ण में ही, उसके रूप, उनको लीला, उनकी कथा, उनके नृत्य में ही मन मुग्ध होता है। कहती है मन मेरी ये मयूर का प्रति क्यों आसक्ति हो रहा है? बोले देखो राधे, ये मयूर और कोई नहीं, ये मयूर स्वयं कृष्ण ही, ये मयूर बनकर नृत्य कर रहे हैं, ये कृष्ण ही मयूर बनकर नृत्य कर रहे हैं, क्योंकि तुमको रिझाने के लिए, तुमको खुश करने के लिए, प्रसन्न करने के लिए। तो राधा रानी देखा कृष्ण मेरे को प्रसन्न करने के लिए मयूर बने, तो राधा रानी क्या करती हैं, राधा रानी मयूरी बनती है, मयूरी बनती है, मयूर और मयूरी बन करके दोनों वहां पर नृत्य करते हैं। इसलिए वो स्थान का नाम है मयूर कुटी। अगली बार आप जाओगे ना, आपको हम ले जाएंगे, ठीक है? एक दिन में ना सब दर्शन हो जाता है। एक गाड़ी करके जैसे वृंदावन में गए, एक दिन कितना दिन थे वृंदावन में? दो दिन में सब दर्शन हो जाता। एक दिन में वृंदावन दर्शन हो जाता और दूसरे दिन में सारे नंदगांव, बरसाना, गोवर्धन, राधा कुंड, श्याम कुंड, सारे एक दिन में सारे गाड़ी लेकर के ना हम दर्शन कराते हैं ना, जाते हैं भक्तों को लेकर के, एक दिन में सब घुमा देते, सारे को सारे दर्शन में करा देते। एकदम सबर निकलो शाम तक सारे दर्शन हो जाएगा, सारे गोकुल महावर सब दर्शन हो जाता है, ठीक है? इसलिए यहाँ पर कहते हैं ये ललिता सखी की ही कृपा से ये राधा कृष्ण दोनों को, यही ललिता सखी इनको मिलान करती हैं। और ये ललिता सखी सब कृपा होगी, इसलिए भक्त विनोद ठाकुर कहते हैं ललिता सखी अजज्ञा किंकरी बिनोद धरी छे पाए। इसलिए भक्त विनोद ठाकुर हम जो गण है ना, जैसे सभी का गण अलग अलग है, लेकिन हम लोग जिस गण में परंपरा में ये ललिता सखी की परंपरा है, ललिता सखी के अनुगत में रूप मंजरी श्री, और इसमें अनुगत में रति मंजरी, इसमें कमल मंजरी भक्त विनोद ठाकुर, फिर उसके बाद में श्री प्रभुपाद नयनमणि मंजरी, और उनका गुरुदेव कौन है, श्री विनोद मंजरी, और उनका गुरुदेव कौन है, श्री रमण मंजरी। इसलिए हम लोग है ना ये ललिता सखी की परंपरा में हम लोग है। इसलिए ललिता की कृपा से यही ललिता सखी जब श्री चैतन्य महाप्रभु आते हैं, फिर वो किस रूप में आते हैं बताओ, महाप्रभु की लीला में, बोलो महाप्रभु की लीला में कौन है, है? कौन है? हाँ, श्री स्वरूप दामोदर है। कहते महाप्रभु की लीला में स्वरूप दामोदर बन करके आते हैं, फिर महाप्रभु की इतने सेवा करते हैं, जिस समय से जगन्नाथ जी रथ यात्रा हो रही थी, है? रथ यात्रा समय में महाप्रभु राधा रानी के भाव से कीर्तन कर रहे थे, नृत्य कर रहे थे, और एक साधारण काव्य की एक श्लोक को बोल रहे थे, हैं? वो बोल रहे थे, एक प्रेमिका एक प्रेमी को कहता है, हम जब नदी किनारा में बेत का बन में जब हम मिलते थे कितना आनंद होता था। लेकिन सब लोग बड़े सोच में पड़ रहे थे, महाप्रभु ये सब क्यों मंडन श्लोक को बोल रहे हैं, एक नायिका नायक को बोल रहे हैं, नदी किनारा में छुप करके एक कुंजों के अंदर में हम जब मिलते थे वो आनंद, बोले इसको क्यों बोल रहे, किसकी समझ में नहीं आता था। लेकिन ये भाव को केवल स्वरूप दामोदर समझा, और इसी भाव को श्री रूप गोस्वामी ने, इसी भाव को श्री रूप गोस्वामी ने समझे, फिर उनने ताल पत्ते के ऊपर उस श्लोक को लिख कर रख दी, और महाप्रभु देख करके इतने प्रसन्न हो गए, बोले मेरी भाव को ये रूप समझा कैसे, क्यों ये महाप्रभु का श्री रूप है। इसलिए केवल स्वर्ग दामोदर ही ऐसे के व्यक्ति था, महाप्रभु के भाव को समझता था। इसलिए महाप्रभु जब गंभीरा में पुरी में जब गंभीरा में रहते थे, इनको साथ में केवल दो व्यक्ति रात भर चैतन्य महाप्रभु के पास में रह करके उनकी भाव के अनुरूप गीत गोविंद और चंडीदास की पद्यावली, कवि जयदेव का पद्यावली, इनकी श्लोक को बोल बोल करके महाप्रभु के भाव को बढ़ाने वाले कौन, केवल दो व्यक्ति, कौन कौन, एक स्वरूप दामोदर और एक श्री राय रामानंद। स्वरूप दामोदर कौन, ललिता। राय रामानंद कौन, श्री विशाखा है। ये दोनों ही महाप्रभु के सारे भाव को बढ़ा बढ़ा करके, उनके प्रेम को बढ़ा बढ़ा करके
उनके भाव को बढ़ाया करते थे, इसलिए कि जो स्वर्ग दावदर रूप में उन्होंने महाप्रभु की बड़ी सेवा की और उसे ललिता सखी रूप में उन्होंने राधा कृष्ण की बड़ी सेवा की। इसलिए आज श्री ललिता सखी की आज जन्म तिथि श्री ललिता सखी की। बोले ललिता सखी का रंग कैसे है, शरीर का रंग कैसे है? कहते इनका शरीर का जो रंग है गोरो चना, कोई चीज है गोरो चना, मतलब देखने में वो गोरी है राधा रानी, गोरी है राधा रानी, गोरो चना उदाहरण दिया है। उनका रंग श्री गोरो चना रंग है इनकी। इसलिए आज श्री ललिता सखी की आज जन्मतिथि। अब जन्मतिथि में देखना, जिसका जन्मतिथि होता ना वो बड़ी खुश रहती है, वो बड़ी प्रसन्न रहती है जन्मतिथि में। इसलिए आज हम सबके सब श्री ललिता सखी को हम प्रार्थना करेंगे। बोले क्या प्रार्थना करेंगे, हम इन्हीं की लाइन में आए, इनकी लाइन की परंपरा में हम लोग हैं। इसलिए ये हम सब जीव को ऊपर में कृपा करें। ललिता सखी अगर किसी को अंदर में थोड़ी सी प्रेम की गंध पता चले ना, कोई राधा रानी को कोई प्रेम करने वाले, केवल उनकी हीट लग जाए, बाकी इसके हृदय में राधा जी की दासी बनने की इच्छा हो, कभी ललिता सखी ही उन इच्छा को पूरी कर देती है। इसलिए ललिता सखी से हम सबके सब प्रार्थना करेंगे। आप हम आपकी परंपरा में आए हैं, आपकी परंपरा में हम सबके सब आए हैं। हे ललिता सखी, हैं बड़े भाग्यवान जो व्यक्ति होता है इनकी अनुगत्य में जुगल सरकार की सेवा प्राप्त करता है, और विशेष करके इनकी परंपरा में हमारे गुरु परंपरा है, हमारे गुरुदेव है। इसलिए हम श्री गुरुदेव का प्रणाम करें, ये कृपा करके हमें धीरे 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 कहाँ तक पहुँचाए, श्री ललिता तक पहुँचाए, और ललिता क्या करे हमें श्री राधा कृष्ण की सेवा में हमें पहुँचा दे। ठीक है, बोले श्री ललिता सखी की, बोले श्री स्वरूप दामोदर की, बोले श्री जुगल सरकार की, बोले श्री सचिनंदन गौर हरि की, हिताई गौर ब्रह्मानंदे हरि हरि बोल। हाँ, अब विशेष करके कलयुग में क्या है, कलयुग में भगवान की नाम कीर्तन के द्वारा ही ये सब चीज भगवत नाम के द्वारा ही प्राप्त होता है। इसलिए कलयुग में क्या करने चाहिए, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे, बोला हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। कल श्री राधाष्टमी है, देखो कल राधा रानी का जो जन्म है ना, कितने बजे राधा रानी जन्म लेती है, ब्रह्म मुहूर्त। इसलिए श्री वृषभानंद महाराज हैं, श्री वृषभानंद महाराज घर में एक बेटा था, उसका नाम था श्री श्रीधाम। क्या नाम था, श्रीधाम। घर में कोई बेटी नहीं थी, इसलिए अभी श्री वृषभानंद महाराज सोच रहे हैं घर में बेटी जन्म होनी चाहिए, घर में बेटी भी जन्म लेनी चाहिए, क्योंकि हमारे भारतीय संस्कृति कहता है जब घर में कोई बेटी आए ना, दुनिया कहते हैं हमारे घर में कौन आए, लक्ष्मी आए, घर में लक्ष्मी आई, बेटी आए ना, कौन आए घर में, लक्ष्मी। लेकिन बेटा आने पर कोई नहीं कहता नारायण आया, बेटा आने पर ना कोई नहीं कहता नारायण आया है, लेकिन बेटी आने पर हमारे भारत संस्कृति है, तो बेटी आने पर घर में माँ लक्ष्मी आई। और जिस घर में बेटी जितनी ज्यादा आती है ना, उसको घर में पैसा उतना ज्यादा आता है, लक्ष्मी की भी कृपा होती है घर में बेटी आए तो। इसलिए यहाँ पर तो अलग अलग है, लेकिन भारत में जो बेटी बखिया है ना, तो जो बेटे को दहेज देते हैं, उनको दहेज देते हैं, और बेटी पक्षियों का हाथ ऊंचा रहता है और बेटा पक्षियों का हाथ नीचा रहता है, वो लेते हैं ना, और बेटी पक्षियों बेटे पक्षियों को देते हैं, इसलिए हाथ उनके नीचा बेटे और बेटियों का पक्षियों का हाथ रहता है ऊंचा रहता है। इसलिए वृषभानंद महाराज सोच रहे थे घर में बेटी होनी चाहिए, बेटी आए तो कद घर में महालक्ष्मी की कृपा हो। इसलिए वृषभानंद महाराज सोच रहे थे, और उन्होंने जब उन्होंने ब्रह्म मुहूर्त में जब उन्होंने रोज यमुना नदी में स्नान करते थे, जब ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करने के लिए गए
देखा सतदल कमल फूल को ऊपर में बड़ी सुंदर एक प्यारी हैं एक ईश्वरी बड़ी सुंदर की बालिका किलकारी मारते हुए सारे ज्योति से चतुर्थ को उद्भासित हो रहा था। एक सुंदर एक बालिका लेट हुए मिले वृषभान महाराज देख कर के अरे इतने सुंदर बेटी ज्योति इतने कमल पुष्पों को ऊपर में। तब से वृषभान महाराज पानी में उतरे और कमल पुष्प को ऊपर में श्री राधा रानी को उन्होंने उठा करके ले लिया। बोले श्रीमती राधा रानी की, इसलिए राधा रानी की जन्म होती है सबरे सबरे। इसलिए कल हमारे माता जी घर में हमारी हाँ माता जी हम जहाँ रुके हैं कहते हम कोशिश करने सबरे सबरे राधा रानी की अभिषेक करने के लिए। अगर आप लोग चाहते हो अब समय हो तो अब समय हो तो आप लोग सवेरे 6 बजे आप आ सकते हो। हम ठाकुर जी को राधा रानी को जन्म सवेरे हुई ना इसलिए हम सवेरे सवेरे राधा रानी को हम अभिषेक करेंगे। फिर आप चरणा मृत लेकर अपना अपना काम में अपना ऑफिस में चले जाना अगर समय देख लेना अपना अपना ठीक है। अगर समय हो तो सवेरे आप आ सकते हैं। बोले श्रीमती राधा रानी की। कल शाम को आप तो कल बढ़िया बढ़िया नए नए साड़ी खरीदी करके ले गए इसलिए कल सबके सब एक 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 रंग का सबके सब साड़ी पहन कर जाना। कौन सा रंग का? पिंक। आप तो आज ही पहन कर आगे डिफरेंट डिफरेंट कलर लेकिन कोशिश करना अगर एक रंग का साड़ी हो तो क्योंकि राधा रानी का जो इसलिए पिंक कलर है राधा रानी जब नीचे का जब चुंदरी कहते ना नील बसना गौरी रूपे गुने धना जब राधा रानी नीचे का रंग और नील वस्त्र धारण करती है लहंगा कहते ऊपर का जो चुंदरी चुंदरी समझती हो जो चादर है वो कौन सा रंग का? ये गुलाबी रंग का। ये गुलाबी रंग बोले गुलाबी रंग क्यों राधा रानी गुलाबी रंग का कपड़े से क्यों ढक कर रखती है? कारण क्या? बोले जो गुलाबी रंग है कहते ना आज भी रज में होली रे रसिया। अब देखना वो जो रंग है जो फेंकते है ना गुलाल रंग है जो होली का रंग वो गुलाल रंग है। कहते गुलाल रंग क्यों? राधा रानी कृष्ण के ऊपर में और कृष्ण श्री राधा रानी के ऊपर में गुलाल रंग को फेंकती है। कहते जो ये गुलाल रंग है कहते ये अनुराग का रंग है। गुलाल रंग श्री अनुराग अनुराग मतलब होता है प्रेम। अनुराग मतलब होता है प्रेम। जो गुलाल रंग है प्रेम रंग है। इसलिए राधा रानी का जो चुंदरी ऊपर का जो चुंदरी का रंग देखो राधा रानी यहाँ पर चुंदरी पहनी ना सच हमारे राशप्रिया ने राशप्रिया कौन सा था ठाकुर जी को ऊपर में जो चुंदरी उड़ाया वो रंग कौन सा है? कहते से गुलाबी रंग है। कहते जो गुलाबी रंग मतलब क्या? राधा रानी इसी कलर का रंग को क्यों उड़ती है? देखो देखो हमारे देखो ये कपड़ा का रंग कैसे हमारे रंग कैसे सफर निकला ना कभी हम लोग ये रंग क्यों धारण करते हैं? कभी जो रंग है ये अनुराग का रंग है। ये रंग अनुराग अनुराग मतलब प्रेम है। इसलिए राधा रानी ये गुलाल वस्त्र धारण करती है बोले कृष्ण प्रेम को द्वारा वो अपना शरीर को ढक करके रखती है। इसलिए कल मतलब जो रंग पहनना वो रंग है जो राधा रानी का जो प्रेम रंग है कृष्ण राधा जी के राधा जी कृष्ण के प्रति जो रंग है जो प्रेम वो गुलाल रंग नहीं कहती प्रेम को द्वारा अपना शरीर को कल ढक करके आना ठीक है ना राधा रानी के प्रेम को। बोले श्रीमती राधा रानी की जय। महाराज की जय। कीर्तिका सुंदरी की जय। इताई गौर प्रेमानंदे खत्म कर देना कीर्तन करेंगे आरती कर दो ठाकुर जी की। बोला हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे हरे
Oh,